जेके हवा बेस्ट आर्टिस्ट एक्टर सुनने का इधर आवाज नेशनल फैमिली बोली लेटर वन फॉर द म्यूजिक स्टूडेंट द फर्स्ट वन 17 02 02 फोन नंबर Aditi Rai, I am from Malvi National Institute of Technology. Second one, 17 N 07 is portable habitat model for leader. I'm Mayur from Dhanan Sagar College, Bangalore. It's interesting, the third one is 17N08. The architecture as the common ground. In the last few years, JK Cement has been collaborating with Council of Architecture and they are offering one more award, which is called the JKAYA Best Architecture Student of the Year. This award is given every year. Could be an additional student over and above these three, or could be one of them. We also do not know that. The award that is given is a cash prize of 25,000, a trophy, and a citation. But the prize distribution happens in an independent ceremony at a later stage, because JK Cement also conducts a lot of other awards for architects and they would like to do this together. But because of the collaboration that we have with them, it is our pleasure to announce the name of the winner from this process that we have identified. I would request Honorable President Sir to please do the honor. One at the 16N04. This is the city center in development, Connaught Place. I'm Amrita Malhotra from School of Planning and Architecture, New Delhi. We would like to have a quick photograph with all the dignitaries and the students.
Thank you so much. In 2014, the National Awards Program for Excellence in Postgraduate Teachers in Architecture was promoted with an objective to encourage and motivate students of master's courses in architecture from across the country. The prizes for the National Awards for Excellence in Postgraduate Architecture Teachers are two categories. The best three, rupees 75,000 each, and to the authors of three runner-ups, rupees 20,000 each. And these awards mentioned will have two components, the cash and the books. Now I would like to request the director of EOC, COATRC, to please come up and announce the award. And I request Honorable Vice Chair to please come forward and to the audience, which is very easy award. Here again, we have the code number for the project name. I will request to be specific. First one is 08. A method of studying the value of architectural education. Can I request the Honorable HRD Minister to please give the answer? Hi, I am Yannick Badija. I am from SET University, Ahmedabad. Code number 20, TECQIT, the Active Conservation of Urban Inheritance Project. That is Sabina Khan, she's also from SET, I'm sorry, she's from SET, they are fighting that. Zero 09, representing third place. Community Urban Income. These are the three winners. Thank you, sir. Now I request Honorable Sri K.P. Gojaji to give away the runners-up award. 03. Place branding as a tool in the regionalizing industrial areas, Howrah. I am Arun Raj. I am coming from CET Chennai, Kerala. Zero 05. Conservation proposal for Cauvery Caves Heritage Zone, Mumbai. Hi everybody. I am Architect Purva Bhatti. I am from Shinhagar College of Architecture, Pune. Number 32, safeguarding significance of Hosni Thapur, Pitampur, West Bengal.
Professor from Tech University. Thank you. Thank you so much. Can you have a good picture? I would now like to invite our honorable guest, Shri Krishna Pal Gujjar, to address the gathering. Honorable Minister Shri Krishna Pal Gujjar is an Indian politician and a member of parliament in the 16th Lok Sabha representing Faridabad constituency in the state of Haryana, India. At present, he is Minister of State, Social Justice and Empowerment Government of India. Shri Krishna Pal Gujjar was born in Mewara. He completed his graduation from Jawaharlal Nehru College and got his law degree from Meerut. Under his able leadership, many schemes have been implemented successfully. I request you, sir, to kindly address me. I teach Excellency Award from our own district. Bharat Sarkar ke SSC Mantri. Poor mein Bombay ke Police Commissioner rahe. हमारे बड़े भाई डॉक्टर सतपाल सिंह जी, दिल्ली सरकार में स्वास्थ्य मंत्री आदरणीय सत्येंद्र जैन जी, वास्तुकला परिषद के अध्यक्ष सुरंजन जी नायक जी, उपाध्यक्ष विजय गर्ग जी, भारत विकास परिषद के हमारे राष्ट्रीय संघ मंत्री आदरणीय सुरेश जैन जी, परिषद के सभी सदस्यगण, अधिकारीगण और आए हुए सभी छात्र एवं छात्राएं, मुझे आज समारोह में आकर बहुत अत्यंत खुशी का आभास हो रहा है। उसके लिए मैं परिषद ने मुझे यहाँ पर बुलाया, मेरे हृदय से उनका आभारी हूँ। वास्तुकला को समाज का दर्पण कहा गया है। और आज काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर में जिन छात्र एवं छात्राओं को आज यहाँ पर अवार्ड दिए, उसके लिए मैं काउंसिल को और उन सभी छात्र छात्राओं को बधाई देता हूं। और ये बहुत अच्छी बात है कि समय समय पर काउंसिल इस तरह इंक्रीज करने के लिए इस तरह के अवार्डों का आयोजन करती है, ये बहुत अच्छी बात है। आप सब जानते हैं हमारे देश के आजादी के बाद के सबसे लोकप्रिय प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी ने एक बात कही कि सुशासन और विकास, क्यों कोई भी विकास बगैर सुशासन के नहीं। और सुशासन क्या है आप सब जानते हैं, बरेली के लोग हैं आपको समझाने के लिए। और सरकार लगातार सुशासन के माध्यम से आजकल बड़ी बड़ी इमारतों के लिए, बड़े बड़े भवनों के लिए, देश के सुनियोजित विकास के लिए, ढांचागत विकास के लिए
बहुत पैसा खर्च कर दिया, लेकिन वो पैसा सही तरीके से हो खर्च हो, जो नियम और उपनियम बने हैं उनका सख्ती से पालन हो, उसके लिए आप लोगों का सबसे बड़ा दायित्व। एक तरह से कहूँ आप लोग आधुनिक भारत के निर्माता हैं, एक सुनियोजित विकास के निर्माता है, तो कोई गलत नहीं है। इस काउंसिल का स्थापना 1972 में हुई, 9-10 संस्थाएं, लेकिन जैसे जैसे भारत का विकास हुआ, आबादी बढ़ी, मुझे खुशी है 450 संस्थाएं हुई, लेकिन तब देश की आबादी 60 हो गई। आज देश की आबादी 125 करोड़ है, तो मैं समझता हूं कि आपकी संस्थाएं भी आज बढ़ाने की जरूरत है। भारत सिर्फ शहरों में नहीं बढ़ रहा, भारत गांवों में, कस्बों में और नगरों में भी बढ़ता है। जब तक गांवों का, कस्बों का, नगरों का नियोजित ढांचागत विकास नहीं होगा, तब तक शहरों की तरह गांवों से इसी तरह प्रवास बढ़ता रहेगा। गांवों में भी, शहरों में भी, नगरों में भी विकास हो, उस तरह की इमारतें, बिल्डिंगें बने, उस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर हो जैसे शहरों में, उसकी बहुत जरूरत है। और जब उनका हमें सुनियोजित विकास करना है, ढांचागत विकास करना है, तो उसके लिए हमको संस्थाएं भी ज्यादा चाहिए आपकी, और आर्किटेक्चर भी ज्यादा चाहिए। मैंने देखा है कि अभी तक आपके जो एनरोल्ड है आपकी संस्था में 85,000, और मैं ये भी अच्छी तरह जानता हूं, जब आप कोई भी अपनी कला के माध्यम से कोई भी नक्शा बनाते हैं, तेज गति के विकास साथ आर्किटेक्चर भी लगातार बदल रहा है। आज अच्छे पर्यावरण की जरूरत है, मकान में अच्छी रोशनी की जरूरत है, इन सब चीजों का आप ध्यान रखें। लेकिन इसके साथ साथ ये भी होना चाहिए, क्योंकि कुछ काम इंजीनियरिंग का है, कुछ आर्किटेक्ट का है, दोनों के सामंजस्य से ही सारी चीजें चलती हैं। तो ये आप एक गाड़ी के दो पहिए हैं, और मैं खासतौर से जो कोई लंबा चौड़ा भाषण दे रही हूँ, क्योंकि वास्तुकला के बारे में जानता नहीं, लेकिन जो आप वास्तुविद हैं, हमारे देश की जो छात्राएं जिनको अवार्ड मिला है, या जितने भी हमारे वास्तुविद हैं, ये बहुत प्रतिभावान है। दुनिया के किसी भी देश से ज्यादा प्रतिभावान हमारे आर्किटेक्ट हैं, वास्तुविद हैं, और इसके साथ ही हिंदुस्तान में, पूरी दुनिया में उनका लोहा माना गया है। अभी जब आप नक्शा बनाते हैं, तो हमारा जो विभाग है, आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने एक एसेसिबल इंडिया
कैंपेन चलाया है 2003 दिसंबर 2015 में भारत अभियान। हमारे देश के दिव्यांगों को भी आवागमन बाधा मुक्त है, इसकी भी हमको ध्यान रखने की जरूरत है। उसके लिए उसे जितनी भी इमारतें बने, जितने भी मकान बने, रेलवे स्टेशन बने, बस स्टैंड बने, रेलवे प्लेटफॉर्म बने, वो सब इन दिव्यांगों के लिए भी बाधा मुक्त होने चाहिए। उसके लिए सरकार ने अलग से बजट का प्रावधान किया है और अभी 50 शहरों की 100 बिल्डिंगों को उसमें चेंज किया गया है, जो भी काम चल रहा है। इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं कहते हुए, मुझे उम्मीद नहीं विश्वास है कि हिंदुस्तान जैसी वास्तु में इसकी बात आई कहीं और देख सकते हैं और देश के विकास में आपका बहुत बड़ा योगदान है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि अगले 5 सालों के 2017 से 2022 को हमें हिंदुस्तान का दुनिया का सर्वश्रेष्ठ देश बनाना है और उसके लिए संकल्प से सिद्धि का एक नया अभियान उन्होंने शुरू किया। संकल्प में बहुत बड़ी ताकत है। तो इसलिए आज हम सबको आपके साथ संकल्प लेना होगा, अगर हमें दुनिया का भारत को सर्वश्रेष्ठ देश बनाना है, सबसे शक्तिशाली देश बनाना है, सबसे आधुनिक देश बनाना है, प्रगतिशील देश बनाना है, तो बगैर आपके योगदान के नहीं हो सकता, बगैर आपके सहयोग के नहीं हो सकता। तो आदरणीय मोदी जी ने जो देश के लोगों से आह्वान किया है उसमें आपकी भूमिका भी बहुत महत्वपूर्ण है और आपकी भूमिका बहुत बड़ी है। आपके बगैर हिंदुस्तान दुनिया का सबसे सर्वश्रेष्ठ देश नहीं बन सकता। इसलिए मैं उम्मीद और विश्वास के साथ कि आज मैं उन सबको जिन्होंने एक्सीडेंट के बाद की प्रतियोगिता में पूरे 5 जनों में उनसे अलग अलग कंपटीशन हुआ, भाग लिया, 10 चुन जाए नागपुर में जो का चयन हुआ, मैं उन प्रतिभावान छात्राओं को जो विजेता है उनको भी और जिन्होंने भाग लिया एक्सीलेंस अवार्ड के लिए प्राप्त करने के लिए उन सबको भी शुभकामनाएं और बधाई देता हूँ। इस उम्मीद और विश्वास के साथ कि आप ना सिर्फ अपने स्कूल और कॉलेज का, अपने माता पिता का इन छात्रों का, बल्कि हमें उम्मीद है कि आप पूरी दुनिया में इस क्षेत्र में आप आगे बढ़ रहे हैं, इस क्षेत्र में हिंदुस्तान का झंडा पूरी दुनिया में बजाएंगे, हिंदुस्तान का झंडा पूरी दुनिया में फहराएंगे। इस उम्मीद और विश्वास के साथ मैं आपकी काउंसिल को और सभी इसकी संस्था के पदाधिकारियों को, आए हुए सभी अतिथियों को मैं हृदय से आभार करता हूँ कि आप लोगों ने मुझे यहाँ आने का मौका दिया, बोलने का मौका दिया, इसके लिए मैं आप सबका बहुत बहुत आभारी हूँ। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। I would like to thank our honorable guest, Krishnapal Bhutar ji, for presenting a memento and a shawl at the hands of all ET members and President COA after this event. We have all ET members in Kulisi.
I would like to now present our national jury members for the undergraduate teaching award. I'm excited to share with you that the award was shortlisted by an eminent panel comprising of three jury members, Architect Ed Ravi from Chennai, Architect Ujan Bose from New Delhi, and Architect Charanjit Shah from New Delhi as well. The entire process was observed by the independent process observer, Dr. Sandeep Shekhar. I would like to invite the President of COA, Architect Vishwendra Nair, to kindly facilitate all of you. Can we have Gurudev Joshi, S. Kavi, Ujan Ghosh, Charanjit Shah, and Dr. Sandeep Shekhar. लगा देना जो चार बजे में Thank you. Now for the felicitation of the National Jury members for their postgraduate teaching award. The award was shortlisted by an eminent panel comprising three jury members, Architect S.K. Das from Delhi, Architect P.R. Das from Calcutta, and Architect Utpal Sharma from Nirmal University, Ahmedabad. The entire process was observed by the independent process observer, Architect Mani Prasthi. Vice President, she was asking Vijay Garg to kindly come up and solicit it. I would like to invite our honorable guest, Architect Satyendra Jain, to address the gathering. See, Satyendra Jain joined CPWD and later on quit his job to set up an architect and consultancy firm. He served as health and industries minister in the first Aam Aadmi Party government from 28 December 2013 to 14 February. He was re-elected from the Chhattisgarh Assembly constituency again. And now he presently serves as the Minister of Power, PWD, Health, FNW, Government of NCT of Delhi. I request you, sir, to kindly agree to that. आदरणीय डॉक्टर श्री सत्यपाल सिंह जी, मेरे बड़े भाई जी हैं और मेरे पड़ोसी जी फैमिली की जगह से हैं, भाजपा के आंदोलन है, तो मैं इनको एक तो बधाई देना चाहूँगा कि हफ्ते ये मंत्री बने हैं। काउंसिल के प्रेजिडेंट श्री नायक साहब, वाइस प्रेजिडेंट श्री विजय गर्ग जी, ये सभी साथी हो, साथी इसलिए कि मैं आर्किटेक्चर के साथी कहना ठीक है,
कुछ मेरे सीनियर्स भी हैं, तो मेरे बॉस वगैरह जी से बैठे हैं, कम करना नहीं बैठे हैं, मेरे बॉस आए थे, उनसे भी बात हो रही थी। अभी ना प्रेजेंट आप कह रहे थे कि आर्किटेक्ट के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। अभी 15 दिन पहले मैं डॉक्टर्स की कॉन्फ्रेंस में गया था, अगर उनका भाषण सुनेंगे तो उनके पहले भी यही कह रहे थे कि डॉक्टर्स के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। और उससे पहले चार्टर्ड अकाउंटेंट्स का मैं खुद ने गया था, बताया था, वो भी यही कह रहे थे कि डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। अब मुझे समझ नहीं आता, जो देश के चलाने वाले लोग हैं, इस देश को सबसे ज्यादा मतलब हाईली एजुकेटेड 0.1% या 0.01% में जो लोग आते हैं, वो सारे के सारे कहते हैं हमसे डिस्क्रिमिनेशन। बड़ी अजीब सी बात है, और सिर्फ चेहरे बदल जाते हैं, बात नहीं बदलती, बात सबकी वही होती है। मेरे पास काफी सारे यूनियन वाले भी आते हैं, उनका भी सबसे पहले यूनियन का डिस्क्रिमिनेशन हो गया। जिसको देखो उसको लगता है कि मेरे साथ अन्याय हो रहा है। देखो जिंदगी तो बहुत छोटी थी, इस जिंदगी के अंदर हाथ ऐसे कर लो यहाँ से, अगर हाथ ऐसे करोगे तो लगेगा डिस्क्रिमिनेशन, लेकिन मेरे साथ तो बस पता नहीं क्या हो गया। अरे मत करो ना, किसी ने बस्ती की है, मत करो काम, आप काम करने के लिए पैदा हुए थे क्या? सर एजुकेशन को हमने इतना रिड्यूस कर दिया है, इतना छोटा बना दिया है कि एजुकेशन में मान लिया कि सिर्फ पैसे कमाने के लिए ट्रेनिंग होती है। अरे आर्किटेक्ट, मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ, मैं मंत्री बना, सत्येंद्र जैन मेरा नाम है, जिसको भी मैं बताता हूँ सत्येंद्र जैन आर्किटेक्ट, तो इज्जत दर्शन हो जाती है सिर्फ आर्किटेक्ट होने की वजह से। अगर मेरे आगे आर्किटेक्ट ना लिखा होता तो शायद मैं मंत्री भी ना बनता। तो ये क्या काम है? आप अगर देखिए सोसाइटी में रेस्पेक्ट देखिएगा, कितना पैसा आप कमाते हैं, उससे 5 गुना कमाते हैं, 10 गुना कमाते हैं, बिजनेस कर देते थे, आपके आगे 1 जीरो लगा देते हैं, महीने में जो भी कमाते हैं उसके आगे 1 जीरो लगा देते, 10 गुना हो जाते। उसी सोसाइटी के अंदर जो रेस्पेक्ट आपको सोसाइटी देती है, क्या रेस्पेक्ट कम है? आपको रेस्पेक्ट भी दें और कहते कहते कि हमारे को बिजनेसमैन के बराबर दो, क्यों दे रहे? तो बिजनेस करो ना। अरे भाई आप भी बिल्डर बन जाओ, आप भी बिल्डर की तरह कमाओ, आप भी रिस्क लो। मुझे ऐसा लगता है कि हमें डिस्क्रिमिनेशन की बात नहीं करनी, हमारे को देश के उन्नति की बात करनी। कभी कोई याद नहीं रखेगा आपने कितनी यूनिवर्सिटी और या नहीं की है, याद रखेगा आपने कौन सी बिल्डिंग कितनी अच्छी है, कितने दिल से बनाई थी। सब दिल के लिए काम करो, दिमाग को छोड़ो, जो करना है दिल से। अगर आपको ठीक लगता है, मैं कई बार कहता हूँ अपने यहाँ फिर मेरे पास है भाई साहब, मुझे आगे कुछ मत दो इज्जत दे दो, वो कहते हैं इज्जत भी नहीं देगी। अब मुझे समझ नहीं आता सरकारें गलती करती है, अभी मंत्री जी कह रहे थे सरकार को काम कराना बिल्कुल नहीं आता, नहीं मानता। अरे भाई किसी को अगर आप इज्जत देखते हो कि जान ले लो, क्या दिक्कत है? कहते इज्जत नहीं देंगे। मैंने कहा यार भाई साहब थोड़ी सी इज्जत दे दो, आदमी तैयार खड़ा है, आदमी को चाहिए क्या डांस में तो नाम ही करके जाना है ना दुनिया में। जिस बिल्डिंग के अंदर हम बैठे हैं, इस बिल्डिंग को बनाने वाले आर्किटेक्ट का नाम कौन नहीं जानता, वो खा होता है। कोई ऐसा है जो नहीं जानता? सभी पैसे तो उन्होंने नहीं कमाए, अगर वो पैसे बहुत सारे बैंक में छोड़ दिया उनके पास भी जाऊंगे सारे बैंक में वो 10-20-50 करोड़ या 100 करोड़ छोड़ जाते हैं, तो उनका नाम शायद कोई नहीं जानता। जोसेफ आइंस्टाइन का नाम इसलिए सब जानते हैं, तो अकेली बिल्डिंग में घुमा कर देंगे। आर्किटेक्ट सोसाइटी के अंदर आर्किटेक्ट होना छोटी मोटी बात नहीं है। आप देखिए हिस्ट्री देख लीजिएगा, मैं आपको चैलेंज देता हूँ, आप नेक्स्ट सेमेस्टर जीत कर लीजिएगा, वर्ल्ड की 100 बेस्ट यूनिवर्सिटी बनाइएगा, सारी की सारी बिल्डिंग की, सारे यूनिवर्सिटी की बिल्डिंग को आप देखिएगा, बेस्ट बिल्डिंग जाएंगे बाई द बेस्ट आदमी। जितनी भी यूनिवर्सिटी आज दुनिया में बनी है वो इसलिए अच्छी चल रही है, उनका नाम इसलिए कि उनके आर्किटेक्ट बहुत अच्छे थे, बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी बनी है। सर आपको इस बात का गर्व होना चाहिए कि जो भी कुछ हो रहा है उसमें आपका बहुत बड़ा योगदान है। आपने कई सारे इंस्टीट्यूट बनाए होंगे, आपने कई सारे ऐसे हॉस्पिटल बनाए होंगे, कई सारे
सरकारी बिल्डिंग लगाएंगे जिसकी वजह से वहाँ का माहौल चेंज हो गया, सिस्टम चेंज हो गया। मैं आपको अपना एग्जाम्पल शेयर करता हूँ। सरकारी हॉस्पिटल में मैं हेल्थ मिनिस्टर पिछली बार भी था। हॉस्पिटल में जाइएगा वहां पर रेलवे प्लेटफॉर्म में जितनी भीड़ होती है उससे ज्यादा, और डॉक्टर के पास पेशेंट जब जाता है उससे ज्यादा होता है। और डॉक्टर से बात करें तो डॉक्टर कहता है देखो अकल नहीं है, ऐसा क्या करता है, मेरे ऊपर चढ़ा गए। मैंने क्या किया, आरके होने का बहुत फायदा होता है, मोहल्ला क्लिनिक डिजाइन किए। और उसको क्या खास चीज थी कि उसको एयर कंडीशन बना दिया और उसके घर के पास ले गए। आज जो हमारा मोहल्ला क्लिनिक है उसमें सबसे ज्यादा तारीफ जो लोग करते हैं डॉक्टर की करते हैं, और मुझसे पूछते हैं कि आपने उनकी स्पेशल ट्रेनिंग कराई है। मैंने कुछ नहीं स्पेशल ट्रेनिंग कराई, सिर्फ मैंने माहौल चेंज किया। उस माहौल के चेंज होने से, एनवायरमेंट चेंज होने से लोगों का आपस में इंटरेक्शन चेंज हो गया, आपस के अंदर रिलेशनशिप था वो रिलेशनशिप चेंज हो गया। एक पॉलीक्लिनिक है पश्चिम बिहार में, यहाँ पे चलने में तुमको धन्यवाद देना चाहूंगा। हमने कहा बहुत बढ़िया से बना, उन्होंने बहुत अच्छा बना दिया, मतलब पहले डिस्पेंसरी से कन्वर्ट कर दिया। एक दिन मैं और अरविंद जी सुबह सुबह पहुंच गए वहाँ पर, ऐसे ही मैंने कहा सर देखने तो चलो कैसा अच्छा दिखा कर आऊँ। हमसे नहीं देखा, वहां पर जाने के बाद पब्लिक ने घेर लिया, कहते बहुत अच्छा है, और सिर्फ एक ही चीज की तारीफ बार बार की, वो डॉक्टर है। और मेरे वही डॉक्टर थे भगवान महावीर हॉस्पिटल से ट्रांसफर किया था, कुछ नहीं किया। तो सर आप जो है लोगों का बिहेवियर चेंज कर सकते हैं, हमारी सोसाइटी को आगे ले जाने में कामयाब कर सकते हैं। देखो बहुत सारी दिक्कत है, उनमें से दिक्कत हमारे देश की स्टील फ्रेम, स्टील फ्रेम ब्यूरोक्रेसी है, सब बुरा मत मानना पड़ेगा। हाँ इसीलिए छोड़ दो, अब तो हमारे में आ गए ना। कोई भी आप काम करते हैं उसमें इनपुट होता है, उसके बाद प्रोसेस होता है, आउटपुट। यहाँ पर क्या किया कि इनपुट, उसके बाद आपने ए से बी पर जाना है तो आप चलेंगे यहाँ से, हम जाएंगे सीधे, कोई स्लो जाएगा कोई फास्ट जाएगा, और अगर ये होगा कि कोई चार घंटे में पहुंचेगा तो आठ घंटे में पहुंच जाएगा, कोई दौड़ेगा तो दो घंटे में पहुंच जाएगा। क्योंकि हमारी ब्यूरोक्रेसी ना तो जल्दी नहीं आया, पता लगता है साल भर नहीं पहुंच जाते। और पता क्या कहते हैं, कसमें खाते हैं, कहते हैं दिस इज सैक्रोस फ्रेंड, कहते हैं प्रोसेस इज इंपॉर्टेंट, और कोई इंपॉर्टेंट मतलब उनके लिए प्रोसेस लास्ट में सब कुछ है। मैंने कहा भाई साहब मर मुरा जाओगे, चले जाओगे दुनिया से, कुछ भी नहीं होगा यहाँ पे, कहते हो या ना हो, हमने तो प्रोसेस को कुछ मना है। आपको मजेदार रियल एग्जाम्पल बताता हूँ, बोलता है यहाँ पे तो आगे बैठा होता है, तो बुक होगी दिल्ली के अंदर सरकारी अस्पताल बनाने का खर्चा दिल्ली के अंदर पूरे देश में है, आजकल लॉ बन चुका है 1 करोड़ रुपए पर बेड, नॉर्म सरकारी अस्पताल 1 करोड़ रुपए पर बेड बनता है। हमारे यहाँ बुराड़ी में एक अस्पताल बन रहा था 200 करोड़ 200 बेड। मैंने उसको आगे साहब से डिस्कस किया, मैंने भाई साहब थोड़ा सा ऊपर में उसके लगा लो, उसमें थोड़ा सा 1 करोड़ बना दिया, थोड़ा दिमाग लगा दिया, 800 बेड का बन गया, सिर्फ 60 करोड़ एक्स्ट्रा लगे, 600 बेड के लिए 10 लाख रुपए पड़े बेड एक्स्ट्रा। अम्बेडकर नगर में 200 बेड का उसको 600 बेड करा दिया, द्वारका में 700 बेड से उसको 1500 बेड करा दिए, मतलब कॉस्ट ट्रेडिशनल बेड की 10-12 लाख रुपया। फिर हमने कई सारे नए ब्लॉक बनाए जो एग्जिस्टिंग हॉस्पिटल हैं, मैं अपने आप देखिए सुना रहा हूँ आपको, कल छापी देना मेरे पास में। सर जी उसमें क्या हुआ, जैसे एलजीएस हॉस्पिटल लाल बहादुर शास्त्री हॉस्पिटल जमुना पार्क में 1500 एकड़ जमीन है, बहुत विशाल बड़ी बड़ी जमीन बना, 2 बेड लाख होगा। हाँ जी ओपीडी का एरिया भी कम से कम 1.5 लाख स्क्वायर फीट होगा, 1.5 लाख टोटल बिल्टअप एरिया है 2.5 लाख स्क्वायर फीट और 100 बेड। तो हमने कहा बाकी सब कुछ तो यहाँ पे है, जो नहीं होना चाहिए वो भी है, पेशेंट के लिए बेड नहीं होगा, एक बेड के ऊपर 2 पेशेंट कम से कम होते, 3 भी होते हैं। हमने ये अच्छे चार्जर बुलाए आप ही में से, हमने कार्डियक पेशेंट के लिए पेशेंट केयर ब्लॉक बना दिए नया, उसमें 500 बेड बनाए आरपीएस में, शानदार सबसे बढ़िया से बढ़िया फैसिलिटी, एयर कंडीशन है, गैस पाइपलाइन ये सब कुछ देखिएगा, और कॉस्ट आई लगभग 25 लाख रुपए से कम है, 22 के हिसाब से पर
एक साल से फाइल घूम रही है, उसको ऑब्जेक्शन तक है। 92.5 स्क्वायर मीटर मिनिमम एरिया होना चाहिए, 50 स्क्वायर मीटर नहीं कर सकते। उन्होंने ये नहीं पूछा कि पहले जो बना रखा है ना 250 स्क्वायर मीटर इस फाइल को लगा रखा है, वो क्या काम आएगा। तो हमारा जो प्रोसेस ओरिएंटेड दिमाग चलता है ना, अरे भाई आदमी जिएगा या मरेगा वो इम्पोर्टेंट है, कि उसने कहते बस क्या खाया क्या किया उसके ऊपर बगैर हो। आप इलाज कर रहे हैं उसको बचाना ज्यादा जरूरी है, अस्पताल में बेड नहीं है उसको बेड देना ज्यादा जरूरी है, या तुम्हारी फाइलों के ऊपर इतनी मोटी मोटी फाइलों पर काम खाने देना जरूरी है। सिर्फ कहानियां लिख रहे हैं हम लोग जैसी, और किसी को डर नहीं लगता, और पूछने वाला ही नहीं है, पूछने का किसी में समय भी नहीं है। समय क्यों होगा, तो वो कहते हैं नहीं जी जेल तो ये चलाएंगे। कोई भी फाइल के ऊपर कुछ भी लिख दे, मुझे लगता है जेल में काम करवाने वाले लोग बहुत कम है। ट्रेन चलते हैं देश की, ट्रेन चलती है, ट्रेन में इंजन एक होता है, डब्बे खूब सारे होते हैं। रेल को इंजन चलाने वाला एक है, पर उनको हर डब्बे में चेन लगा रखती है कोई भी चीज, तो सरकार ऐसी करती है। मतलब कहीं भी कुछ भी करना हो उसको रुकवाने वाले 1000 आदमी है, चलाने वाला कोई एक आदमी है। सब ध्यान रखना वो चेन खींचने मजे ना की चीजें, आपके पास पावर है, हमारी आपने कम कर रखी है। तो मुझे ये लगता है कि आर्किटेक्ट को अपने दिल से काम करना चाहिए, जो दिल के करीब हो वो काम करना चाहिए, और जितनी रेस्पेक्ट सोसाइटी आर्किटेक्ट की कभी अभी तक तो कर रही है, आगे का मुझे पता नहीं, अभी तक तो खूब इज्जत होती है। उनका खुद आर्किटेक्ट हो, मेरी वाइफ भी आर्किटेक्ट है, बेटी भी आर्किटेक्ट है। हाँ पर थोड़ा अब बेटी आर्किटेक्ट बन गई, उसको तनख्वाह वर्षना कम मिली, उसने कल मैं आर्किटेक्ट छोड़ रही, वो MBA कर रही है, इसका मतलब बच्चों में थोड़ा सा ये आ रहा है। पर भाई आर्किटेक्चर पढ़ ली है तो बेसिक क्वालिफिकेशन हो गया, कुछ भी करो आप बिजनेस भी कर सकते हो, जो भी थोड़ा आर्किटेक्ट बनना है। तो एक तो मैं जो नए बच्चे उनसे थोड़ा सा बैठे हुए उनसे सलाह देना चाहूंगा कि प्रैक्टिस स्टार्ट करने की जल्दी ना करें। कई लोगों को बड़ी जल्दी होती है कि कॉलेज से निकले और प्रैक्टिस स्टार्ट, और रिश्तेदारों के ज्यादा काम ना करें। तो अपने एक्सपीरियंस से बता, देखो होता क्या है, रिश्तेदार आपको काम देगा, फ्रेंड आपको काम देगा, फ्री में काम करवाएगा, और फिर आपको कहेगा इसको आता नहीं। तो आप पहले कह दो कि भाई तो मुझे कुछ नहीं आता, अभी तो मैं नया नया हूँ, 5 साल लगेंगे सीखने में, और वैसे भी फ्री में काम करोगे तो बुराई मिलेगी, कुछ नहीं मिलेगा। कई सारे ऐसे चक्कर में पड़ जाते हैं, रिश्तेदार काम करो मैं सीख जाऊंगा, अरे सीखने की जानने के बाद जाके सीखो, वो थोड़ा सिखाएगा आपको। कम से कम किसी को भी अपनी प्रैक्टिस सेटअप करनी है तो 5 साल, मेरा अपना ही मानना है 5 साल किसी आर्किटेक्ट के पास काम करना चाहिए, और 5 से 3 साल में कर दो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कॉलेज से निकलेंगे प्रैक्टिस करने लगे, तो वो क्या होता है कि हमें बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि प्रोफेशन में आप डिजाइन बहुत अच्छा कर लेते हैं, पर आप बिल्डिंग के अंदर डिजाइन के अलावा बहुत सारी चीजें आ गई हैं, क्योंकि मैनेजमेंट वाली चीजें आ गई हैं, कोऑर्डिनेशन की चीजें आ गई, उसका एक्सपीरियंस नहीं, आपने नाम नहीं सुना, तो वो चीजें गड़बड़ होने के चांस रहते हैं। मैं ये नहीं कहूंगा कि आप बहुत अच्छा उनके साथ अच्छा करो ना, भाई आपके सीनियर है उनके साथ मिलकर 3 साल उनके साथ अच्छा कर लो, 5 साल उनके साथ अच्छा कर लो, फिर इंडिपेंडेंट अच्छा कर लेना। तो मुझे लगता है कि अगर फ्री में भी काम करना हो, ये कहावत है कि जब पैसे लेके काम करो ना फ्री में करो, आर्किटेक्ट के पास फ्री में कर लेना, इससे ज्यादा फ्री में मत करना। बट ट्रेनिंग का सिस्टम पता है ना आपको, फ्रेंच वाई राइट थे उनका सिस्टम क्या था, 7 साल काम करो आप बंदा तक 7 ईयर था ना सर, कि 7 ईयर उनके साथ अप्रेंटिसशिप कर लीजिएगा वो आर्किटेक्ट बन जाता था। तो आपको किसी ना किसी आर्किटेक्ट के पास काम करना चाहिए। और दूसरा, मुझे कुछ लोग नजर आ रहे हैं जो 50 साल के होने वाले हैं, कुछ हो भी गए होंगे, इसी बारे में बोला था फिर से बोल जाता हूँ कि भाई साहब 50 साल के बाद देखो क्या होता है, ये पहाड़ है चोटी है, यहाँ से चढ़े 50 से आगे और फिर नीचे जाना चोटा, अब 100 पे पहुंचोगे, 60 पे पहुंचोगे, 70 पे पहुंचोगे, 80 पे पता नहीं, अब वो मान सकते मैक्सिमम। तो 50 क्या है, कहते चीज मतलब आपके अब ढलाव चालू हो गया, 50 हो गए या होने वाले हैं, तो अब अपने मन से काम करो, पैसे के लिए करना बंद करो, जहाँ मन लगे वहां करो। अगर आपको किताब पढ़नी अच्छी लगती है किताब पढ़ो, किताब लिखनी अच्छी लगती है किताब लिखो, आपको फिलोसफी अच्छी लगती है फिलोसफी करो। मैं दंग हूँ कि हमारे यहाँ आर्किटेक्ट अखबारों में आर्टिकल ही नहीं लिखते, बताओ
अरे सोसाइटी के अंदर हर गैस के मुद्दे में आखिर सबसे सामने आना चाहिए, तो पीछे रहते हैं। क्यों पीछे रहते हो? आपको तो मतलब हॉल के अंदर बच्चों को छोड़ दीजिएगा, जिसकी उम्र 50 साल हो गई हो या होने वाली हो, तो बंदा खड़ा होकर बता दे कि अगर मैं मरूंगा तो पीछे जीरो से लगा दे जाऊंगा, बैंक में खूब सारा बैंक खोल दिया। अरे बैठा ही काफी जीरो कम खोल जाए। लाइफ में आप देखिए अपने नीचे वालों को, देखो मैं प्रैक्टिस किया करता था, मेरे को बड़ा मन में शौक था कि नहीं मैं लोगों की सेवा करूँ, गरीबों की सेवा करूँ, गरीब आते नहीं डरता था आगे की बच्चे लोग, मैं तो निगरी की सेवा कर पाया, आप भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपके डरते हैं। अभी मंत्री जी ने क्या कहा, मंत्री जी ने कहा कि गाँव भी है देश के अंदर, छोटे कस्बे भी हैं, गाँव कस्बे सबको आप ही ने सुधारना है। इस देश में दिल्ली के अलावा भी बहुत कुछ है, उसको भी आप ही ने सुधारना है। तो मुझे लगता है कुछ ना कुछ एरिया को वोट दे दीजिएगा, एक एक गाँव ले लो, एमपी में भी आप कुछ नहीं कर पाए, पर आरपी का चलेंगे तो बहुत कुछ कर दूंगी। इधर सच्ची बात बता रहा हूँ, अगर आरपी दक्ष ने गाँव को वोट ले लिया जो 50 साल का हो गया है, तो बैठो उस गाँव को तो बदल दे, ये काम करिएगा। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। Thank you so much, sir, for your kind words. I would now like to invite our honorable guest, Shri Satyapal Singh, to kindly address the gathering. Honorable Minister, Shri Satyapal Singh is the former Police Commissioner of Mumbai and Member of Parliament of the BJP Party from Baghpat in UP for the 16th Lok Sabha. He was a Maharashtrian cadre IPS officer. At present, he is Minister of State, Ministry of Human Resource Development, Water Resources, River Development and Ganga Rejuvenation. दिल्ली सरकार में माननीय मंत्री, मुझे बड़ी खुशी हुई हमारे अपने आदमी बैठा के हमने आप में रखा है श्री सत्येंद्र जैन जी, काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर के प्रेसिडेंट श्री विश्व रंजन नायक जी, वाइस प्रेसिडेंट श्री विजय गर्ग, हमारे मित्र श्री सुरेश जैन जी आए हैं अभी, और आदरणीय बिजार्टी कौशिक जी आए थे, सभी बहुत ही आदरणीय है, सभी जिन्हें गणमान्य व्यक्ति, सभी आर्किटेक्ट लोगों से विद्यार्थी, सबसे पहले तो जिन लोगों को आज यहाँ पर पारितोषिक दिए गए, पुरस्कार दिए गए, अवार्ड दिए गए, उन सबका मैं बड़ा अभिनंदन करता हूँ और शुभकामनाएं भी देता हूँ कि अपने जीवन में जब वो वास्तव में जैसे सत्येंद्र जी अभी बोल रहे थे कि 5 साल के बाद प्रैक्टिस करो, अच्छे होंगे तो पहले नहीं कर सकते, ऐसी कोई बात नहीं है। कुछ लोग जो हैं थोड़ा एम ए एम एस सी करने में, कोर्स करने में थोड़ा टाइम लगाते हैं, कुछ इतने इंटेलिजेंट होते हैं कि पहले शुरू कर देते हैं, तो अलग अलग हैं। मैं जब आ रहा था तो मैं सोच रहा था ये आर्किटेक्ट लोगों के बीच में क्या बोलूँ, हमने तो कुछ मालूम नहीं, सबसे बेस्ट जो थे गेस्ट आपके वो सत्येंद्र जैन जी, क्योंकि वो आर्किटेक्चर में आर्किटेक्ट हैं और जीवन को ज़्यादा समझते हैं, बिल्डिंगों को ज़्यादा समझते हैं, मैं जीवन को ज़्यादा समझता हूँ। आर्किटेक्ट लोग, और मुझे बड़ा अच्छा लगा जिस प्रकार से वो बातें कर रहे थे कि जीवन के बारे में, दुनिया को कैसे अच्छा बनाना है, अपने जीवन को कैसे अच्छा बनाना है, इसके बारे में अगर आर्किटेक्ट सोचने लगे तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन कुछ ये बात करने से पहले मुझे कुछ याद आ रही थी अपने देश की बातें, मुझे मालूम नहीं कितने महाभारत तो सभी ने देखा होगा और सबसे कम टीवी देखा होगा। महाभारत में आता है कि जिस दिल्ली में हम बैठे हैं उस इंद्रप्रस्थ के अंदर जब युधिष्ठिर का महल बनाया गया, तो आपको मालूम होगा जब युधिष्ठिर उसमें घूम रहा था, जहां उसको जमीन दिखाई थी वहां पानी था, और जहां पानी दिखाई दिया वहां जमीन, क्या जबरदस्त आर्किटेक्ट हो रहा होगा। अभी आंखें हमारी तरह तो कमजोर नहीं थी, तो उस समय दुर्योधन थी, दुर्योधन जो है
अच्छा मजबूत महारथी था, आंखें भी मजबूत थी, चश्मा वैसे तो थे इस जमाने में। लेकिन दुर्योधन भी जाकर के जाओ उसको लगा पानी है और कपड़े ऊंचे कर रहा है, वहां देखा जमीन थी और आगे गया जहां पानी था वहां उसको जमीन दिखाई दी, बेचारा पानी में गिर गया। आपको मालूम है कि द्रौपदी ने क्या कमेंट किया था, अंडों के अंदर ही पैदा होते। तो मैं इतना बड़ा वास्तु शास्त्र के तो मैं ये जरूर आप लोगों से निवेदन करूंगा, उसकी पुस्तक मिलती है अभी और इंदिरा गांधी सेंटर में ही जो पास में है दिल्ली में, उन्होंने उसकी पुस्तक छापी है। एक वास्तु शास्त्र कैसा होना चाहिए, वास्तु शास्त्र क्या है, हमारे यहाँ तो दिल्ली के अंदर कुतुब मीनार है, लोगों ने कुतुब मीनार का नाम दे दिया, तो कुतुब उसको जो बोलते हैं आसमान खड़ी करते हैं, ये लोगों की मूर्खता है और अज्ञान है। तो लोग कहने लगे कुतुबुद्दीन ने बनाई थी, ये ब्रह्मी ने बनाई थी, नक्षत्रों का अध्ययन करने के लिए बनाई थी, बनी थी, उसकी नींद कैसी थी कि ठीक 12 बजे आप मैंने इतना ध्यान इसमें नहीं रहा कि किस प्रकार से जब दिन के 12 बजे उसमें सूरज की जो है जबरदस्त रहा होगा। प्राचीन वास्तु शास्त्र के ऊपर एक बहुत बड़ी किताब आई है, और भी हो सकते हैं कि मेरी नजर में नहीं होने वाले, आपको मालूम है जिस व्यक्ति ने महात्मा गांधी को गोली मारी, नाम तो मालूम होगा आपको, नाथुराम गोडसे के छोटे भाई एक गोल है, उनका नाम है गोपाल गोडसे, कई वर्ष पहले उनकी जो है मृत्यु हो गई। गोपाल गोडसे ने भी वास्तुशास्त्र के बारे में बहुत कमाल की किताब लिखी, वो किताब आपकी मॉडर्न आर्किटेक्चर पर, मॉडर्न आर्किटेक्चरों पर जो आजकल किताबें लिखी हैं उनके आधार पर नहीं, वो प्राचीन शास्त्रों के आधार पर जो है किताबें लिखी हैं। मैं आप लोगों से ये निवेदन करूंगा विशेष रूप से, जो आर्किटेक्ट हैं, जो स्टूडेंट हैं, इस देश के अंदर जो आर्किटेक्चर था, कितने सुंदर पैलेस महल बनाते थे, कितने सुंदर जो है किले बनाते थे सारी दुनिया के अंदर, मुझे किले देखने का बहुत शौक है, बिल्डिंग देखने का भी शौक है, मैं कहीं बिल्डिंग में जाता हूँ तो आर्किटेक्चर देखने का काम शौक इंटरेस्ट है। हिंदुस्तान के अंदर जो किले बनाए गए, जो फोर्ट बनाए गए, सारी दुनिया के अंदर उसी को बना दी, जिसको देखना हो समझना हो वो बात अलग है कि वहां सामरिक महत्व के हिसाब से बनाते थे, स्ट्रेटेजिक महत्व के हिसाब से बनाते थे, इतनी सुंदर सुंदर बिल्डिंग बनाए थे, इनको भी हमको जाकर के अध्ययन करना चाहिए। मैं इसलिए बोल रहा हूँ ये बातें, आज हमारा जो आर्किटेक्ट है उसका फील्ड बहुत बड़ा हो गया। ये केवल मात्र बिल्डिंग की बात नहीं, मैं अभी पिछले वर्ष अमेरिका में था, मेरा एक मित्र जो वहां पर बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं, बड़ी इंडस्ट्री उन्होंने चलाई, मुझे मालूम नहीं ऑथेंटिक तो क्या है, मैंने पता नहीं था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में, हमारे यहाँ हिंदुस्तान के अंदर ऑलमोस्ट 32% यूज होता है या जिसका ज्यादा मिस यूज को ओवर यूज को पावर है घरों के अंदर, ऑफिसों के अंदर। उसके पूछे कारण ये है कि गर्मी जब होती है तो हमको ज्यादा एसी बहुत तेज उसमें चलाना पड़ता, मतलब बहुत ठंडा करना पड़ता है, क्योंकि हम लोगों का घरों का आर्किटेक्चर, ऑफिस का आर्किटेक्चर इस प्रकार का है कि घरों को ठंडा करना है तो ज्यादा पावर यूज करना पड़ता है, और जब ठंड होती है तो हमको तब पावर यूज करना पड़ता है, क्योंकि इंसुलेशन नहीं है। क्या हम अपने आर्किटेक्चर के अंदर इस प्रकार के मकान, इस प्रकार के ऑफिस बनाने का काम करेंगे, कितनी बचत होगी आदमी की, कितनी बचत। आज जो है देश के बहुत यशस्वी प्रधानमंत्री ने नारा दिया, इस देश को हमें 2022 तक
बहुत बातों से मुक्ति दिलवानी है, लेकिन ये है अपराध से मुक्ति दिलवानी है। अपराध से मुक्ति दिलवानी है तो हमारे मकान कैसे हो, हमारी ऑफिस कैसे हो, क्या केवल मात्र वहां पर जो एक सीसीटीवी कैमरे लगा दिए जाए, क्या वो ही पर्याप्त है? आज से लगभग 25 वर्ष पहले मैं जापान के अंदर था, तो हम लोगों को जापान के अंदर एक बिल्डिंग दिखाने ले जाए। तो बिल्डिंग थी एनईसीटी निप्पॉन इलेक्ट्रिक कॉर्पोरेशन, 1992 की बात है। 1992 के अंदर मुझे मालूम नहीं कुछ आप लोगों ने किसी ने देखी भी होगी, उस बिल्डिंग का नाम था इंटेलिजेंस बिल्डिंग, इंटेलिजेंस बिल्डिंग। हम लोग गए, हम लोगों को हमको इतना अनुभव नहीं था, एक्सपीरियंस नहीं था इस तरह की बिल्डिंग इंटेलिजेंट बिल्डिंग ऐसे हो सकती है। आजकल तो होटलों के अंदर मकानों के अंदर स्मार्ट एक्सेस की आ गई है, उससे आप दरवाजे में रूम खोल सकते हो, बंद कर सकते हो जो है। उस जमा उसके अंदर मैंने ऐसी बिल्डिंग दूसरी अभी तक देखी नहीं है, वो भी बनी नहीं होगी। उस स्मार्ट बिल्डिंग के अंदर मुझे बताया कोई आगे प्रवेश नहीं कर सकता, प्रवेश करने का है जो उसके अंदर एम्प्लॉयज हैं, हजारों एम्प्लॉयज उसके अंदर, हजारों जो भी उसके अंदर एम्प्लॉयज काम करने वाले हैं। वहां गेट के ऊपर सेंसर लगे थे, अब हो सकता है बेटर उन्होंने कुछ किया होगा, मैं 1992 की बात कर रहा हूँ। वो सेंसर जो है, सेंसर से जो हीट कैच करेगा कैमरा, और ये पता लगाएगा कि आदमी आप इस बिल्डिंग में काम करता है नहीं, तो दरवाजा खुलेगा, तो दरवाजा नहीं खुलेगा। किसी विजिटर को बिल्डिंग में अगर जाना है उसकी स्पेशल परमिशन देने के बाद करता है, लेकिन जैसे हमारे यहाँ खुल जाता है एक बार दरवाजा खुल गया तो एक आदमी, दो आदमी, तीन आदमी प्रवेश कर सकते हैं, वहां दूसरा आदमी प्रवेश नहीं कर सकता, एक ही बार में एक ही प्रवेश कर सकता है। बाहर बैठे जगह आप वहां गए, बाहर उसके रिसेप्शन से पता कर सकते हैं कि कौन कंसर्न अधिकारी वहां का कर्मचारी अपने टेबल पर बैठा है या नहीं बैठा है। दूसरे क्या किसी को खाना खाना है, किस प्रकार का खाना खाना है, रेस्टोरेंट बिल्डिंग के अंदर थे, वहीं से जो है इंस्ट्रक्शन देते थे अपने कंप्यूटर पे, और ट्रॉली में वही खाना लग करके उसके कुर्सी के सामने आ जाते। अगर किसी काम से आपको मालूम है कि जापान इज नोन फॉर यक्की, तो बहुत आते, बहुत नुकसान होता था आपको, बिकॉज भूकंप उस बिल्डिंग के अंदर ये किया गया कि अगर भी अगर बिल्डिंग में बहुत क्विक आ गया, बहुत ऊंची बिल्डिंग है वो अभी भी होगी, तो बिल्डिंग दो भागों में बट जाएंगे लेकिन गिरेगी नहीं, गिरेगी नहीं, कितना भी बड़ा भूकंप आए लेकिन बिल्डिंग गिरेगी। हम इस तरह का कुछ काम कर सकते हैं। ज्यादातर आर्किटेक्ट जो है, अभी सत्येंद्र जैन जी बता रहे थे पैसे का मामला है भाई, तुमसे शहरों में काम करना है, 20% लोग शहरों में रहते हैं, 70% लोग तो गांव में रहते हैं, क्या हम लोग जाकर के कम से कम पैसा भी कमाना चाहिए? कोई बात नहीं, पैसा भी लक्ष्मी तो विष्णु के पास ही रहती है, इसलिए लक्ष्मी जो है भगवान का काम है पैसा कमाना, तो गलत काम है ऐसा मुझे लगता है। ईमानदारी के साथ पैसा कमाना कोई गलत बात नहीं है, पर जितना है हमारी संस्कृति ये कहती थी तेन तैयक तेन भंजिता, क्या भी करके भूख करो सर, अपने आप लेके कहां जाओगे? तो क्या कम से कम पैसा किसी को नहीं दे सकते, ध्यान कर दे सकते हो? गांव में कोई आर्किटेक्ट है, यही लोग बताते हैं जो थोड़ा बहुत सीख लिया है, इतना गड़बड़ है मामलों का, कितना उससे नुकसान होता है गरीब आदमी का, कितना बेचारों का नुकसान होता है, किस प्रकार से अगर हमारे यहाँ भूकंप आने लगे, हम कोई आने लगे, कितने लोग मर जाएंगे? बड़ी बड़ी बड़े बड़े शहरों में, दिल्ली के अंदर, मुंबई के अंदर कितनी बिल्डिंग गिर जाएगी, लाखों लोग मर जाएंगे। गाँव के अंदर किस प्रकार से मकान बनाए जाते हैं? तो क्या हम ये अपने कॉलेज ऑफ आर्किटेक्चर के अंदर अपने बच्चों के लिए कम से कम 10 दिन के लिए, 15 दिन के लिए, कि हम गांव का वजह विलेज अटैचमेंट करेंगे, बच्चे गांव में जाएंगे और उसमें केवल गांव में जाकर के सीखेंगे नहीं, गांव में जाकर के सिखाएंगे, कितना बड़ा फायदा होगा एक नए देश का निर्माण के लिए, हम तो फिर से काम करें। तो मैं कह रहा था कि अपराध से मुक्ति मिले तो कैसे मिले, क्या इस प्रकार की बिल्डिंग बना सकते हैं कि आदमी जो चोर है तो मात्र गुंडा एकदम अंदर में घुस सके, फिर हम क्या कर सकते हैं? हमारी विंडो कैसी हो उसको इजीली काटा नहीं जा सके, तो उसको निकाला नहीं जा सके, क्या उससे हम कर सकते हैं? और
सस्ता अफोर्डेबल हाउसिंग जैसे माननीय प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि भाई हमारी जो इस पर नई पॉलिसी है कि गरीब आदमी को अफोर्डेबल हाउसेज मिले, शहरों के अंदर मिले। अफोर्डेबल हाउसेज कैसे हो सकते हैं? लोकल रिसोर्सेज आप यूज करें, लोकल मेटेरियल आप यूज करें, किस तरह से उसको करें, किस तरह से बनाए। मैं अभी पुलिस कमिश्नर साहब पूना में सुद्रोन कंपनी है, सुद्रोन कंपनी के लोग इन्वाइट किया कि साहब हमारी बिल्डिंग देखने आए। बिल्डिंग का नाम था ग्रीन बिल्डिंग, अभी भी होगी ग्रीन बिल्डिंग। मैंने वहां देखा कि वो एक तो वेस्ट टू वेल्थ वाला मामला, कोई वेस्ट था ही नहीं। अगर कुछ वेस्ट है उसे एनर्जी बना रहे हैं, और एक यूनिट भी गवर्नमेंट की वो नहीं लेते। अगर ले रहे हैं तो इतना ही वापस कर रहे हैं। बिल्डिंग में जितनी भी जरूरत इलेक्ट्रिसिटी को बना रहे, पानी जितना बारिश हो रही है उसका चंद्र के फिल्टर में वही पानी अपना यूज कर रहे हैं। लाइट के मामले में आप अंदर घुसोगे, मतलब पहली बार मैंने सिस्टम देखा भी आ गया, मुझे मालूम दिल्ली में बहुत छोटा है, बिल्डिंगों के अंदर ऐसा हो। आप अंदर घुसोगे अगर दिन का समय है, इस तरह का बनाया उन्होंने, मतलब इस तरह के दिन में अगर रोशनी है तो लाइट जलेंगी नहीं, धीरे धीरे शाम होती जा रही, उसी हिसाब से जो है उसकी रोशनी बढ़ती जा रही है। अंधेरा होता तो ज्यादा बढ़ जाएगी, अगर रोशनी ज्यादा हो रही तो अपने आप कम हो जाएगी। एसी तब जलेंगे तब आप अंदर घुसेंगे, बाहर निकल रहे अपने आप एसी बंद हो जाएंगे। लेकिन एक्सपेंसिव है, इसको हम सस्ता कैसे कर सकते? इसलिए आर्किटेक्ट लोगों को, दूसरे लोगों को, सबको मिलकर से बात करना पड़ेगा, जैसे भी देश को अच्छा बना सकते हैं। मुझे तुम लोग याद आता है कि दुनिया में द ग्रेट हुई द ग्रेटेस्ट आर्किटेक्ट इन द वर्ल्ड दुनिया का सबसे बड़ा जो आर्किटेक्ट है इज द गॉड। हाउ गॉड हैज क्रिएटेड दिस वर्ल्ड, एवरीबॉडी हैज अ यूनिक सिग्नेचर, एवरीवन हैज अ यूनिक सिग्नेचर, देयर कैन नॉट बी एनी रिपीटेशन, देयर कैन नॉट बी एनी डुप्लीकेशन। दिस वर्ल्ड इज सो ब्यूटीफुल, दिस वर्ल्ड इज सो यूनिक, दिस वर्ल्ड इज सो साइंटिफिक, दिस वर्ल्ड इज सो ऑर्डरली। हु कैन बी द बेस्ट आर्किटेक्ट इन द वर्ल्ड एंड द सुपर मुझे बनाना है तो ये साइज इज ब्यूटीफुल, सुंदर होना है। निर्माण सुंदर होने से बात नहीं बनी, देश के लिए बनाया गया उस उद्देश्य के ऊपर है। एज वन इज पर्पजफुल, जो बिल्डिंग है जो इज पर्पजफुल, बिल्डिंग मस्ट बी पर्पजफुल, मस्ट बी साइंटिफिक, मस्ट बी ऑर्डर। अगर हम सीखे तो दुनिया ऐसी है, भगवान की बनाई हुई दुनिया है, एवरी बिल्डिंग शुड लुक दैट वे। हम ऐसे कर सकते हैं कि लोग याद कर सकते हैं, जैसे घूम रहे थे लोग याद रहे थे ये बिल्डिंग किसने बनाई, ये घर किसने बनाया। हम ऐसा कर सकते हैं, ये तभी हो सकता कि वो दिमाग से काम नहीं हो सकता, उसमें दिल भी लगाना ही पड़ेगा। उसका भी काम करें तो ऐसे जाकर कि याद नहीं, ऐसा मिलना मुश्किल, अपना मानकर के बनाएंगे तो सर। आर्किटेक्ट उस बिल्डिंग को अपनी मान करके, मैं अपने लिए बना रहा हूं तो ऐसा कर सकता है, दूसरों के लिए बना रहा है तो अपने हम ऐसा कर सकते हैं। बोलने के लिए बहुत बातें हैं, तो मैं बहुत हो गया। मैं तो मैं कहूंगा इसको बहुत, अभी तो इंद्र नायक जी मुझे कह रहे थे एक एक लाख के आसपास जो है, एक लाख से थोड़ा ज्यादा है क्वालिफाइड आर्किटेक्ट होंगे, जैसे इतने ही अनक्वालिफाइड लोग मिल सकता है, कई कोई होंगे, पता नहीं कौन कौन लोग हैं आर्किटेक्ट बनते घूम रहे हैं। वैसे सभी प्रोफेसर में ऐसे आ रहे हैं, अच्छा पॉलिटिशियन है वहां थोड़ा मेहनत ज्यादा करना पड़ता है, डॉक्टर भी नकली बन रहे हैं, एडवोकेट बन रहे हैं, लोन कहानियां पढ़ते हैं, तो आर्किटेक्ट बन गए, सब जगह है। और मैं स्वतंत्र जन जी की बात से बड़ा सहमत हूँ इस बात से कि हर एक सेक्टर की सोसाइटी देखी तो गैर गैर देखी
ऐसा नहीं है, पत्रकार बंधुओं से बात करो साहब, हमको हमारे ऊपर स्पेशल कई स्टेट ने कर दिया है कि हमारे अलग कानून बनाया जाएगा, हम हमारी कोई मानता है, हमको धमकाता है, मारता है, डॉक्टर बोलते हमारे अलग कानून बनाए, आर्किटेक्ट बोलते हमारे अलग कानून बनाए जाए, कोई आदमी जो है कोई दलित है उसके लिए अलग कानून बनाया जाए, महिला है उसके लिए अलग कानून बनाया जाए, उसके लिए अलग अलग कानून बनाए जाए। उनसे बातों पर लोगों को गंभीरता से विचार करने की जरूरत है, और हर एक व्यक्ति का कर्तव्य है इस देश के निर्माण में हमारा योगदान है, जिसके पास जैसी भी योग्यता है उसके हिसाब से तो पैसा दे सकता है, पैसा दे। अब मुझे तो मालूम चलेगा मेरे एरिया के जो जो भी आर्किटेक्ट है उनसे मैं चंदा मांगने वाला हूँ। भाई आर के अभी सुनने जाने थप्पा लगा के बोल दिया, पैसे की तो कमी है नहीं आर्किटेक्ट के पास, जिसके पास ज्ञान है वो ज्ञान बांटे, जिसके पास जो है लोगों में जाकर के अवेयरनेस क्रिएट कर सकता है, दूसरा कोई काम कर सकता है, समय दे सकता है, अच्छे काम के लिए समय दे, ताकि एक मूवमेंट बन सके, एक आंदोलन बन सके, हमें देश का नव निर्माण करना है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी कहते थे, जैसे मैंने कहा आपको उदाहरण दिए, मैंने आपको दिए, देश बहुत वैभवशाली था, बहुत वैभवशाली था। हम लोग पढ़ते हैं आर्किटेक्ट, बाहर के आर्किटेक्ट हम लोग पढ़ते हैं, इंग्लिश आर्किटेक्ट, फ्रेंच आर्किटेक्ट, इटालियन आर्किटेक्ट, बट व्हाट अबाउट इंडियन आर्किटेक्ट, जो हमारी हिस्ट्री क्रिएट करते हम पढ़ाते हैं उनको, जब अपने हिस्ट्री में पढ़ते हैं ना उनकी किताबें हम पढ़ते हैं, हम लोग को निर्माण करके रखा है, हम किसी भी फील्ड में ज्यादा जानते नहीं है, हम सब सारी शहरी लोग जिनको बाहर से ना तो हमारे देश में बहुत कुछ सीखने के लिए है, ज्ञान भरा पड़ा है, पढ़ने वालों की जरूरत है, इंटरनेट करने वालों की जरूरत है, और इसके हिसाब से जैसे एक मिट्टी से अगर जमीन में अगर किसी पौधे को आपको लगाना है तो खाद करके दूसरे लगाना बड़ा मुश्किल काम है, हम लोग अपनी जमीन से जुड़े, अपने देश से जुड़े, अपने विद्याओं से जुड़े, उस वास्तु से। एक और मैं जरूर आपको बताना चाहूंगा, ऐसे ऐसे वास्तुशास्त्र आगे आज तो नकली वास्तुशास्त्र बोलते हैं, ऐसा बता रहे कोई थैंक्स भी बोलता है, मेरी मैं अपनी ऑफिस में गया अभी, मैंने दो तीन दिन पहले तो चार दिन में नया नया मंत्री बना, माने गया पहले दिन मैंने जगह देखा है, भाई ये कैसी टेबल लगी है जहां मंत्री बैठता है, एकदम तिरछी रूम के एकदम बीच में एकदम तिरछी, आप अंदर घुसोगे तो तिरछी। अब मैं तो नाम नाम बताऊंगा नहीं भाई, किसने बनाया था, किसने ऐसा काम किया, मैंने पता लगा भाई ऐसा क्यों हुआ, क्या वो मंत्री जी के पास जो मंत्री जी थे उनके पास वो आया उनको सिखाने वाला, क्या बोलते हैं आप लोग उसको वास्तुशास्त्र, ऐसे ऐसे वास्तुशास्त्रक हैं। जब ये चल रहा था बड़ा, वो चल रहा था कि नए दिन मंत्री ये सफल होने वाला गवर्नमेंट में, उससे जो है एक आदमी मेरे पास आया जोधपुर में कुछ वो है वास्तुशास्त्र हिसाब, उसके हिसाब से मकान बना लोगे ना तो मंत्री बन जाओगे। तो मैंने कहा भाई ऐसा पहला उदाहरण तो बताओ कौन कौन मंत्री बने। तो उन्होंने एक आदमी का नाम बताओ, हमारा एक कुछ है पार्टी में उसका राष्ट्रीय स्तर पर बन गया वो। तो मैंने उससे पूछा भाई ये वास्तुशास्त्र की आपने सलाह ली थी क्या ये बनने के लिए, क्या था मेरे पास आया तो ना, मैंने उसकी सारी बात मानी नहीं। तो ऐसे लोगों से भी सावधान करने की जरूरत है लोगों को, और ज्यादातर ये लोग हैं, ज्यादातर मेरा ज्यादा अनुभव कम है थोड़ा, क्योंकि मेरी बातों में ज्यादा विश्वास नहीं करता इसलिए अनुभव भी कम है, मेरे पास कोई आता मैं ज्यादा सुनता ही नहीं उनकी बात, उसे अनुभव भी कम होगा। ये लोग कम पढ़े लिखे, कुछ लोग तो हो सकते हैं एकदम इलिटरेट हो, अनपढ़ हो, बड़े बड़े लोगों को समझाते हैं, बड़े बड़े लोग हाथ जोड़ते हैं उनकी बात सुनते हैं, पहचान लेते हैं, ऐसा नहीं कि आदमियों में महिलाओं में नहीं है, ये थैंक यू बतानी चाहिए वाला ऐसे ये
ये मछली लटका लो, ये इसे हो जाओ, ये करवाओ, पता नहीं क्या क्या, आई डोंट नो। इस पाखंड के खिलाफ, इस अंधविश्वास के खिलाफ भी काम करने की जरूरत है। देखिए साइंस तो साइंस है, आपकी हवा कहाँ से आएगी, पानी में जो अपना सूरज की रोशनी कहाँ से आएगी, वो तो जरूरी है स्वस्थ रहने के लिए, वही बातें जरूरी हैं। उसके लिए तो आपको दिशाएं देखनी पड़ेंगी, किस दिशा में, बाथरूम किस दिशा में हो, किचन किस दिशा में हो, दरवाजा कहाँ हो, पढ़ने की कहाँ हो, अलमारी कहाँ रखोगे, कहाँ नहीं रखोगे, कपड़े कहाँ जाएंगे, आई डोंट नो। इसका साइंटिफिक बेसिस क्या है भाई, आप लोग ज्यादा जानते हो मेरे बात होंगे, मैं तो कुछ समझा नहीं हूँ। मैं तो आप लोगों से निवेदन करता हूँ कि हम लोग जो है एक साइंटिफिक टेम्पर होना चाहिए समाज के अंदर, वैज्ञानिक दृष्टिकोण होना चाहिए। हमारे घर, हमारे मकान, हमारी ओपीडी जैसी होनी चाहिए कि आदमी खुश रहे, तंदुरुस्त रहे और बिल्डिंग अपना ही बन सकता, कम से कम पैसे में बन सके। हम लोग जो है, आप लोग इतने बुद्धिमान लोग हैं, मुझे लगता है कि जरूर हम इस विषय में कम से कम माननीय प्रधानमंत्री जी का सपना है कि हम अफोर्डेबल हाउसिंग समाज को दे सके, देश को दे सके। क्योंकि बहुत गरीब लोग हैं इस देश के अंदर, बेचारे जो हैं मकान खरीद नहीं सकते, तो हम कैसे इसको कर सकते हैं। कम से कम हम लोग डिजाइन को दे सकते हैं, हम लोग डिजाइन दें तो निश्चित रूप से हम देश के निर्माण में, जब निर्माण में हम लोग काम करेंगे। इतना कहकर मैं आप सभी का धन्यवाद करता हूँ। भाषण तो मैं दे नहीं रहा था, मैं बता रहा था। कभी भाषण भी देता हूँ मैं, अच्छा बोलता हूँ भाषण। तो आज तो मेरा मन किया तो मैंने कहा चलो, वैसे भी समय इतना देर में हो रहा था, भाषण देने का समय भी नहीं है। तो हमारे काउंसिलो आर्किटेक्चर वाले लोग आए थे मेरे पास, जयकर जी आए साहब, एक फंक्शन है, आप आ सको तो बड़ा अच्छा। मुझे ये नहीं मालूम है मेरी भी इसी पे काम करते हैं। मैंने कहा भाई आप कहाँ से हो, कहते जी इसका काउंसिलो आर्किटेक्चर है। तो मैंने कहा गवर्नमेंट क्यों, कहते हम अलेक्ट होते हैं। मैंने अलेक्ट होते कैसे, अलेक्ट किस होते हैं, बड़ा विचित्र है हमारे काउंसिलो आर्किटेक्चर का मामला भी। अब यो 1972 का एक बोलते हैं, कुछ बातें जो उन्होंने बताई उनकी बात से मैं सहमत हूँ। इतना कह के आप सभी को मैं अपनी शुभकामनाएं देता हूँ, सबको सादर नमस्ते करता हूँ। I would now like to request and invite Dr. Vibhuti Sachdev, Dean, Prashant School of Art and Architecture, Ansar University, to share a few words with us. Honorable jury members, members of the council, continuing our partnership for the third year with the Council of Architecture towards striving for excellence in architecture, I would like to share some recent initiatives that are our focus for the next coming year. One of the main initiatives is on showcasing the modern master. A new generation of architects established modernism in India after independence, which contributes remarkably to the architectural stock of the country as well as internationally. A major issue that concerns this type of architecture is lack of recognition as valuable or significant with pre-independent heritage. SSAM has planned a series of exhibitions to provide a
platform to collate the work and archive of Indian modernism. The aim behind these exhibitions is to impart awareness about modern architecture in India as a missing link in Indian architectural history and highlight its significance for our society and future generations. This becomes even more relevant in the light of recent demolition of these modern buildings like the Hall of Nations and Chanakya Cinema, which are not identified or notified for any type of inspection by government or private sector. SSA with JKC Trust and the Council of Architecture has already held one such exhibition on Jugal Kishore Chaudhary, a major contributor for creating a modern identity in architecture. The plan is to have two exhibitions a year, starting in February 2018. Next in the series to be exhibited will be Professor N.M. Rana, the founder and the first dean of the Shaun School of Arts and Architecture. The other masters identified for the same phase include Chabwala, Ram Sharma, Shivnath Prasad, followed by Kandinde, Habib Rahman, Kukreja and others. Students and faculty will be involved in research, curating and presenting these exhibitions. A proposal is also underway to house the works of these masters in the new archives of SSA with a prominent exhibition and archive space to build a national level resource Center for the Best in Architecture in India. An MOU has already been signed with the JKC Trust to hold his archives and works. Ultimately, we would like to offer all architects an opportunity to deposit their professional archives with us. At present, there is no such platform available to architects in India. These archives I can see becoming an important resource for teaching and research. This will also position the status of Indian architects in the global arena. The museum and exhibition space will house curated collections of Indian modernists, postmodernists, and transmodernists. This will include architectural models, sketches, and drawings. We plan to use the space available in one of our new buildings on our on-site campus. We seek your support and participation in this important endeavor. Thank you so much, Dr. Mukherjee. I would now like to invite our Honorable Vice President, Council of Architecture, Architect Vijay Garg, for giving a vote of thanks. I am here to propose vote of thanks, but before I propose vote of thanks, I would like to say few things which the Honorable Minister has raised in his speech. And like my friend Satendra Jain, I don't address him as minister because he is more of a friend to the fraternity than a minister. And Honorable Minister Satyapal Singh said the Satyendra Jain said, architects have lot of money. It is not that the architects have lot of money. Architects have brains which can make big use of money. So with small money, we can make create big things. That is where our competence and importance. And that is where the architect's importance required. We as an architect fraternity, which are very small in number, but we provide leadership to the 40% of this population. We run the leadership of the industry, which is 40% in
GDP share. Which is more important? The architects have not been considered in that perspective. They have been considered in the voting percentage. But I am sure the use of architects in share of their percentage of leadership in the construction industry and the infrastructure industry, which this country needs to recognize, need to be rightly recognized by the Union of India. Sir, I with kind attention of HRD Minister sir, our two important issues are pending with the HRD Ministry, which I would like to request him to take it on urgent basis to help the council and the profession education of architecture. One is the regulation of minimum standard of architecture regulation bill amendments 2017, which has been sent by the Council of Architecture almost 3 months back with lot of reforms, because last it was done 83. It is urgently required the attention and approval of the ministry. So we've been following it up with the ministry, but we don't see anything coming very shortly. So I request the intervention of the Honorable Minister on this round. The other thing which Honorable Minister has promised to our President to help us in getting through the Architects Amendment Bill, which will promote the architecture profession in larger way. Sir, the Council of Architecture is working towards solving the problem of the institution and the students. We believe that our students have attitude of problem solving attitude. So our students are always part of the solution, and whatever problem in this country we have, I think with the help of our architectural institution we can solve all kind of problems. Satyendra Jain has highlighted a few, but I think our interventions in all spheres can make this country bright, and our architects can lead. And I, on behalf of all the architectural institutions, would like to offer the services of the architectural institution and the students and the fraternity for building a better India by way of adopting what Satyendra Jain said, adopting the villages. I said, adopting the villages, what our MPs and MLAs have adopted, they can take the help of these architectural institutions and architects, and I am sure they will deliver and help us achieving target faster. With these words, I will not speak much because it's already late and the Honorable Minister wants me to wind up in 2 minutes. But I thought these are the important issues. With these words, I would like to thank the Honorable HRD Minister for accepting our invitation in less than 24 hours. And I thank you, sir, for that. Same is the case with Satyendra Jain, but we don't like to thank him for this because we feel this is our right with Satyendra. And he is always never let us down, and whenever we approach him, he is more than helping in all spheres whenever we have approached him. And Honorable Minister Sri Gujarji, who's also accepted, only yesterday we invited him after the Honorable Vice President of India has refused last minute to be the chief guest. So I thank the Honorable dignitaries to be here. And my special thanks to Suresh ji for gracing the occasion and to be present here and helping the Council of Architecture in its initiative. And all the heads of the institution for making initiative and making these awards a successful event. And above all, my students who have contributed immensely by presenting their skills, and time to come, I'm sure they will do much better job. With all the good wishes, I would like to inform that recently, because this is one of the biggest functions the Council has, the Council has signed an MOU with the Ministry of Power to train architects on energy efficiency, and we have been made as the sole agency for training the architects in next 3 years. We have taken the task of training 20,000 architects across the country through our research and training centers, and this program is being funded by the Ministry of Power, Government of India. And the similar initiative we are trying to take it to Ministry of Skill Development, and
take our research and training center as one of the key factors to develop techniques and infrastructure which our most of the institutions cannot afford. Thank you so much. And before I close, I would request all my executive committee members to be on the dais to felicitate the Honorable Minister Shri Satyapal, Dr. Satyapal ji. My executive committee members and President, please felicitate Dr. Satyapal Singh ji. Now I would request the executive committee members to please stay here for felicitating our friend Satyendra Jain. Last but not the least, I will request Suresh ji to come on the dais for presentation, please. Thank you everyone, and I would like request you all to stand up for the national anthem for closing the ceremony. And after that, all are invited for dinner and coffee. Okay. Punjab, Sindh, Gujarat, Maratha, Kavira, Uttara, Banga, Vindhya, Himachal, Yamuna, Ganga, Uchala, Jagadita, Ranga, Tava Shubha Name Jaage, Tava Shubha Ashish Paage, Gaahe Tava Jaya Gaana, जन जन मंगल गायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे Thank you everyone, and I would like you to proceed towards the Audi Hub for the night. Thank you so much. I might be having
Thank you.